बोलूं? करने के लिए तैयार है? रेडी? SY225 मशीन में ये देखिए आप, इंजन के तरफ से P1 पंप का लाइन, ये लेफ्ट साइड ब्लॉक जो केबिन के तरफ है, P2 पंप का लाइन जो टैंक के तरफ है, दोनों माउंट हो गया। अब हम स्पूल सीक्वेंस देखेंगे। आप जब केबिन के तरफ वाला ब्लॉक को देख रहे हैं तो पहला स्पूल है स्ट्रेट ट्रैवल स्पूल, दूसरा स्पूल है लेफ्ट ट्रैवल स्पूल, तीसरा स्पूल है बूम 1 स्पूल, चौथा स्पूल है स्विंग स्पूल, पांचवा स्पूल है आर्म 1 स्पूल। तो इस तरह 5 स्पूल को बताया मैंने। राइट साइड ब्लॉक में देखिए, ये है आपका राइट ट्रैवल स्पूल, दूसरा वाला है ऑप्शनल स्पूल जो कि हम बोल सकते हैं रॉक ब्रेकर के लिए है, तीसरा वाला है बूम 2 स्पूल, मतलब बूम के लिए 2 स्पूल है, बूम 1 बूम 2। फिर चौथा वाला हो गया बकेट स्पूल, फिर पांचवा वाला हो गया आर्म 2 स्पूल, मतलब आर्म के लिए भी 2 स्पूल है, आर्म 1 आर्म 2। ठीक है। अब आपको एक चीज और बोला, जितने भी सिलेंडर ऑपरेशन है सारा का PRV कंट्रोल वाल्व बैंक में ही मिलेगा। जैसे कि ये आर्म सिलेंडर का स्पूल है, आर्म का PRV यही दिखाया है। ये बकेट का स्पूल है, बकेट का PRV ये देखिए नीचे में है। ये बूम का स्पूल है, बूम का PRV ये देखिए इधर दिया हुआ है। और बाकी मोटर्स का PRV मोटर्स में होता है। जैसे ये स्विंग स्पूल है, स्विंग का PRV इधर नहीं है, देखिए इधर पे है, ये PRV है पोर्ट रिलीफ वाल्व। वैसे ही ट्रैवल का PRV उसके लेफ्ट एंड RH का मोटर्स में रहेगा। बूम स्पूल में ये एक वाल्व दिया हुआ है, ये होल्डिंग वाल्व है, ये बूम होल्डिंग वाल्व हुआ। आर्म के स्पूल के बाजू में एक और होल्डिंग वाल्व है, ये होस के नीचे में, जो कि आर्म होल्डिंग वाल्व है। और एक कॉमन MRV वाल्व होता है जो कि यहाँ पे अलग से इसको बैठाया गया है। ठीक है, आई थिंक एक क्लियर है। ये वाला सर, वो वाला वाल्व, ये वाला एक बार देखना पड़ेगा, कॉन्फ्लुएंस वाल्व होगा, उसी का रिलीफ वाल्व है, पोर्ट रिलीफ वाल्व। ये एंटी रिबाउंड वाल्व है। इसका काम सर, ये रिबाउंड वाल्व क्या है, जब भी स्विंग ऑपरेशन होगा और स्विंग को जब भी ऑपरेशन स्टॉप करते हैं तो जब रुकते समय ज्यादा रिवर्स ना हो,